हेलो गाइस, वेलकम टू माय वीडियो। आज मैं आपको रूबिक्स क्यूब 3x3 पर 6+ पैटर्न बनाना सिखाऊंगा। चलो स्टार्ट करते हैं। पहले आपको कहीं से भी रूबिक्स क्यूब को होल्ड कर लेना है। आपको एक ऊपर एल्गोरिथम दिख रही होगी, उसको लगानी है। या नहीं आती आपको लगानी तो मेरे साथ स्टेप बाय स्टेप भी कर सकते हो। जैसे U F इनवर्स, B इनवर्स, R2 U2 इनवर्स, R2 F B U2 इनवर्स, R2 U। ये देखो गाइस, ये एल्गोरिथम आप लगाओगे तो रूबिक्स क्यूब 3x3 6+ पैटर्न बन जाएगा। ये देखो, आपको 6 की 6 सैरों पर प्लस पैटर्न दिखेगा बना हुआ। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और ऐसे क्यूब पर पैटर्न सीखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना और कमेंट में बताना आपको ये 6+ पैटर्न कैसा लगा रूबिक्स क्यूब पर।